साउथ एशिया और इंडोनेशिया में पाए जाने वाले पेलिकन्स एक कमाल के पक्षी होते हैं। उनके पास दिलचस्प पैर, शानदार शिकार की आदतें और गले में एक अद्भुत पाउच होती है जो मछली पकड़ने की तुलना में और भी बहुत कुछ कर सकती है। पेलिकन्स उसकी स्पेशल पाउच में उसके पेट से भी ज्यादा भोजन स्टोर कर सकती है। वो अपने चोंच में एक सप्ताह के लिए पर्याप्त मात्रा में भोजन रख सकती है। और इतना ही नहीं, पेलिकन्स अपनी पाउच में एक बार में 11 लीटर तक पानी रख सकती है जो लगभग 32 कैन के बराबर होती है।